स्पार्क प्लग को आमतौर पे आप इस किस्म का गेज होता है, अगर आके आप करीब से देख लें, ये इस किस्म का एक गेज होता है जिससे कि आप स्पार्क प्लग को चेंज करते हैं। इसके अंदर पूरी रीडिंग लिखी हुई होती है। आपको जो गाड़ी कंपनी की गाड़ी होती है वो आपको ये बताती है कि इस गाड़ी में स्पार्क प्लग का गैप कितना होगा। मिसाल के तौर पे यहाँ पे ये 2 mm का गैप का गेज है, ये वाला हिस्सा, और मेरे ख्याल में शायद इसका आधा कितना होता है 40, तो ये 1 mm का है, ये रहा। तो इससे ये तकरीबन 1 mm आ जाएगा। तो हमें ये बात पता चल गई कि ये 1 mm है, ये 2 mm है। हमें जो भी गैप है, आप ये देख रहे होंगे इसमें कितने सारे हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, इतने सारे गैप इन्होंने दिए हुए हैं। इसका मतलब है आखिर इसकी कोई ना कोई रीज़न है कि अहमियत, वो मैं आपको भी बताता हूँ क्या मसला है। तो खैर, अगर आपके पास ये गेज है तो आप इससे गेज को गैप को चेंज कर, अगर आपके पास ये अलग गेज नहीं है तो आप इस किस्म का फिलर गेज भी ले सकते हैं। फिलर गेज के अंदर पूरी आपको रीडिंग मिल जाएगी और आप उस हिसाब से चेक कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसकी अहमियत क्या है। ये देखें, मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, ये दो मेरे पास स्पार्क प्लग हैं एक ही गाड़ी के। इसका आपका गेज दिखाई दे रहा होगा, इसके अंदर मैं आपको चेक बताता हूँ। ये जो है 1 mm का गैप है यहाँ पे, ये 1 mm का गैप है। और ये वाला जो है, इसका जो है गैप है वो 2 mm का गैप है यहाँ पे, ये इसके अंदर 2 mm का गैप है। अच्छा, अब मैं आपको जो बता रहा हूँ उसको ज़रा समझें तो आपको समझ में आ जाएगा। ये वाला स्पार्क प्लग, इसमें 1 mm का गैप है, तो इसमें क्या होगा, जब स्पार्क होगा तो इसके अंदर इसको कंपनी ने कहा है 1 mm गैप होना चाहिए इसका। तो मैंने इसको सेट कर लिया, वो मैं आपको भी बताता हूँ कैसे सेट करते हैं। इसको मैंने सेट कर लिया 1 mm पे। इससे क्या होगा, इसके अंदर एक परफेक्ट स्पार्क पैदा होगा और बिल्कुल ब्राइट ब्लू कलर का एक इंतहाई स्ट्रॉन्ग किस्म का स्पार्क इसमें होगा, जिसकी वजह से सिलेंडर के अंदर एक बेहतरीन एक्सप्लोजन होगा और एक बेहतरीन आपकी जो है पावर पैदा होगी। ये वाला स्पार्क प्लग, इसके अंदर 2 mm का जो है गैप है इसके अंदर। तो इसमें क्या होगा कि इसके अंदर एक ऑरेंज कलर का रेगुलर स्पार्क होगा जो कि स्प्रेड होगा। जब ये चाहे यहाँ पे आ जाएगा, स्पार्क इस तरफ चला जाएगा, ऊपर चले जाएगा, किसी तरफ भी चला जाएगा, तो वो भी होगा। इससे क्या होगा कि ये एक बहुत ही वीक किस्म का स्पार्क होगा, तो एक्सप्लोजन भी वीक होगा। तो आपने देखा होगा, एक गधा गाड़ी होती है, उसमें एक गधा लगा हुआ होता है, लेकिन गधा के बराबर में एक और दूसरा होता है, उसे पख बोलते हैं, दूसरा गधा होता है। असल सारा वज़न एक गधे पे होता है, दूसरा वाला सिर्फ मज़े ले रहा होता है बराबर में। तो क्या होगा, इस वाले से जो कि 1 mm का है, ये एक बेहतरीन स्ट्रोक पैदा करेगा, और ये उस गधे की तरह जो है बिल्कुल बेकार है, ये करेगा, लेकिन ये सिर्फ सपोर्ट करेगा उसको। तो उससे क्या होगा कि आप एक गाड़ी को एक्सीलेटर देना चाह रहे होंगे, तो आप गाड़ी को जो है ना एक्सीलेटर देना चाह रहे हैं, आप गाड़ी में से आवाज़ ही नहीं आ रही, उसको एक्सीलेटर नहीं हो पा रहा, और इस किस्म की चीज़ें उसके अंदर आपकी पैदा हो सकती हैं। जब इसमें से एक स्पार्क पैदा होगा तो बेहतरीन एक्सप्लोजन होगा। तो इलेक्ट्रिकल कॉइल होती है ये इस किस्म की, ये जो इलेक्ट्रिकल कॉइल होती है, इस पर आपका बर्डन नहीं पड़ता, वरना ये हीट अप, इसके अंदर क्या होगा, ये इसके अंदर चला जाता है, यहाँ से ऐसे करके लग जाता है। तो अब क्योंकि इसका स्पार्क बहुत चौड़ा है, इसको तो अपना काम करना है, स्पार्क देना है, तो क्या होगा, ये कॉइल ओवर हीट होना शुरू हो जाएगी, इसके अंदर ज़्यादा करंट जाना शुरू हो जाएगा। ये अपना काम करने के चक्कर में ये जल भी सकती है। तो इस वजह से जो है हम आम तौर पे स्पार्क प्लग को सेट करते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हम इसको कैसे सेट करते हैं। मेरे पास एक 1 mm का था 40, ये वाला मैंने आपसे कहा था ना, ये 40 है, ये mm का है। तो और अगर हम, और दूसरा है ये 2, अब इस 2 वाले को मुझे है 1.5 करना है। चले मैं इसको 1.5 कर लेता हूँ। 1.27 अगर आपकी कंपनी ने कहा है 1.27, तो आप ये देख रहे हैं कि ये इसके अंदर, यहाँ से देखें ये कितना गैप है यहाँ पे वाला। तो हम इसको यहाँ पे रखेंगे इस तरह करके, कोई भी चीज़ ले लेता हूँ। तो पहले मैं इसको यहाँ पे से, और ये 1.27, ये 1.27 हो गया तकरीबन।
तो इस तरह हम जो है इसका स्पार्क प्लग को जो है तब्दील कर लेते हैं। अगर आपके पास ये गेज ना हो तो फिर आपको क्या करना होगा, आपको इसके अंदर ना फिलर गेज इस्तेमाल करना होगा। फिलर गेज ज़रा आसान हो जाता है अगर आपके पास फिलर गेज है। ये हो गया जैसे कि 1 mm आपने इसके अंदर रखा यूँ करके, तो ये ज़रा और ज़्यादा आसान है। तो इसको आप रखें, ये 1 mm नहीं है, 1 mm तो सेट कर दिया, तो ये 90.9 थाव है। हम इसको यहाँ रखेंगे, इसको करेंगे और ये इसके अंदर तकरीबन इसका गैप पूरा हो गया। इस तरह हमने इसका गैप सेट कर लिया। तो ये इंतहाई ज़रूरी होता है ताकि आपकी गाड़ी जो है वो बिल्कुल सही चले। शुक्रिया।